रेहान आंगन में खेल रहा होता है। वह आसमान की तरफ देखता है और मुस्कुराते हुए कहता है, वाह, आज कितना अच्छा मौसम है। काश मेरे पास खेलने के लिए कोई दोस्त होता। अचानक एक चिड़िया आकर पास के पेड़ पर बैठती है और चहचहाती है। रेहान चौंक कर कहता है, अरे, तुम बोल सकती हो? चिड़िया हंसते हुए कहती है, हाँ, मैं खास हूँ। मैं सिर्फ नेक दिल बच्चों से बात करती हूँ। रेहान उत्साहित होकर कहता है, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? चिड़िया मुस्कुराकर जवाब देती है, हाँ, लेकिन दोस्ती में एक शर्त है। हमें एक दूसरे की मदद करनी होगी। रेहान तुरंत बोलता है, पक्का वादा। दोनों खेलने लगते हैं। चिड़िया उड़ती है और रेहान उसे पकड़ने की कोशिश करता है। दोनों की हंसी और मस्ती से माहौल खुशगवार हो जाता है। तभी पास ही कुछ बच्चे दूसरे पेड़ से पत्थर मारकर आम गिराने की कोशिश करते हैं। एक पत्थर चिड़िया के घोंसले के पास जाकर गिरता है। चिड़िया घबराकर कहती है, ओह नहीं, मेरे अंडे हैं वहां। अगर पत्थर लगा तो सब टूट जाएगा। रेहान गुस्से में उन बच्चों को रोकते हुए कहता है, रुक जाओ, पत्थर मत मारो, यह घोंसला है। वे बच्चे मजाक उड़ाते हुए कहते हैं, अरे, हमें क्या, हमें आम चाहिए। रेहान सोचता है, अगर मैंने इन्हें रोका नहीं तो चिड़िया का घर टूट जाएगा। वे हिम्मत करके पेड़ के सामने खड़ा हो जाता है और जोर से कहता है, अगर तुम आम खाना चाहते हो तो डंडी से धीरे धीरे तोड़ो, लेकिन पत्थर मारकर किसी का घर मत तोड़ो। दूसरे बच्चे चुप हो जाते हैं, फिर धीरे धीरे मान जाते हैं और पत्थर मारना छोड़ देते हैं। चिड़िया खुश होकर रेहान के कंधे पर बैठ जाती है और कहती है, धन्यवाद रेहान, तूने मेरी फैमिली को बचा लिया। रेहान मुस्कुराकर कहता है, दोस्ती का मतलब ही मदद करना है। चिड़िया मुस्कुराकर कहती है, तूने साबित कर दिया कि तू सच्चा दोस्त है। दोनों सनसेट की तरफ देखते हैं। हल्की संगीत की धुन बजती है। रेहान कहता है, आज मैंने सीखा कि छोटा होकर भी बड़ा काम किया जा सकता है। चिड़िया कहती है, और ये कि असली दोस्त वही है जो दूसरों का घर और खुशी बचाए।